एक छोटे से मैदान में तोते की नजर एक तन्हा अंडे पर पड़ी। इसने अपना समझकर उसकी देखभाल की। एक सांप रेंगता हुआ वहां आ पहुंचा। तोते ने बहादुरी से उसका मुकाबला किया। दिन गुजरते गए। तोता हमेशा अंडे के पास रहता और फिर एक सुबह अंडे में से कुछुए का छोटा सा बच्चा निकला। कुछ दिन बाद झील के किनारे कुछ और कुछुए आए। छोटे कुछुए ने तोते को अलविदा कहा और अपने साथियों के साथ चला गया।